जब हमारे नाक में इस प्रकार से जुकाम हो जाता है, इसे डॉक्टर किस प्रकार से सही करता है, आइए इस 3D वीडियो के माध्यम से जानते हैं, जो कि बिल्कुल आसान है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले यह बोल लेना, जो भी मेरी वीडियो को देख रहा है उसके माता पिता की उम्र बढ़ा देना, और आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नीचे कमेंट में हर हर महादेव लिख दीजिएगा। डॉक्टर सबसे पहले एक इक्विपमेंट की मदद से नाक से जुकाम को इस प्रकार निकाल लेता है। नाक से सारा जुकाम निकल जाने के बाद नाक में एक मिनी वैक्यूम मशीन डाली जाती है और उसकी मदद से नाक में उपस्थित इस तरल पदार्थ को बाहर निकाला जाता है और फिर नाक में एक इक्विपमेंट डाल करके नाक से इन कणों को बाहर निकाला जाता है। देखिए ठीक इसी प्रकार जैसा कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। नाक से सारा जुकाम निकल जाने के बाद हमारी नाक पहले जैसी हो जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगली वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा, मैं जल्दी वह वीडियो बनाऊंगा।